नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्वप्न ज्ञान में। मित्रों, आज हम बात करेंगे सपने में बिल्ली दिखाई दे तो यह शुभ होता है या अशुभ। मित्रों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार बिल्लियों को सपने में देखने से कई मतलब होते हैं। बहुत से लोगों बिल्लियों को लेकर मन में कई सारी धारणाएं बना ली हैं जिन्हें वो किसी चीज से जोड़कर देखते हैं। कहा जाता है कि अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो आपके साथ दिन में कुछ न कुछ अपशगुन जरूर होगा। इन बातों के चलते बहुत से लोग अपना रास्ता तक बदल लेते हैं। मगर सपने में इस तरह से दिख जाए बिल्ली तो समझिए जिंदगी में दस्तक देने वाली हैं खुशियां। और कुछ ऐसे सपने भी हैं जिससे अशुभ भी हो सकता है। आज हम ऐसे ही 10 सपनों पर बात करेंगे। नंबर 1, बिल्ली अपने बच्चों के साथ नजर आए तो अच्छी खबर मिलने के चांस होते हैं। अगर बिल्ली अपने बच्चों के साथ नजर आए तो यह एक शुभ संकेत है, क्योंकि ऐसे में आप किसी खास रिश्तेदार या मित्र से जल्दी ही मुलाकात कर सकेंगे। बिल्ली को ऐसे देखना कोई अच्छी खबर सुनने के भी चांस होते हैं। नंबर 2, सपने में बिल्ली को पालना। सपने में बिल्ली को पालते हुए देखने का मतलब ये है कि आपकी कोई समस्या है तो वो दूर होने वाली है। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति बीमार है तो वो ठीक होने वाला है। नंबर 3, सपने में बिल्ली को खाते हुए देखना। सपने में बिल्ली को खाते हुए देखने का मतलब शुभ होता है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी कोई पुरानी चीज खोई हुई है तो वो वापस मिल सकती है। नंबर 4, सपने में जंगली बिल्ली देखना। सपने में जंगली बिल्ली को देखने का मतलब ये होता है कि आपका लक्ष्य पूरा होने वाला है, यानी कि आपने करियर या जीवन को लेकर जो भी सोच रखा है वो पूरा हो जाएगा। नंबर 5, सपने में बिल्ली का काटना। सपने में आपको बिल्ली ने अगर काटा है तो इसका यह संकेत है कि आपने बीते दिनों किसी इंसान को दुख दिया है, तो उसी कारण आने वाले दिनों में आपको दुख का सामना करना पड़ने वाला है। यह इसका संकेत है। नंबर 6, सपने में बिल्ली को मारना। अगर सपने में आपने बिल्ली को मारते हुए पाया है तो आपके सभी दुख और दर्द जल्द ही दूर होकर आप एक खुशी से जिंदगी जी सकते हैं। इसका दूसरा मतलब यह है कि आपने आपके विरोधियों पर मात करना शुरू कर दिया है। नंबर 7, सपने में बिल्ली का झपटना। सपने में बिल्ली का झपटना यानी कि अशुभ होता है। आने वाले समय में आपको बड़ा कारोबारी नुकसान झेलना पड़ने वाला है, इसीलिए कारोबार में हर कदम फूंक फूंक कर डालें अगर आपको ऐसा सपना आया है तो। नंबर 8, सपने में बिल्ली का रोना। अगर आपने सपने में ऐसे बिल्ली को रोते हुए देख लिया तो इसका फल हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही अशुभ माना जाता है। ऐसा देखने से जल्द ही किसी की मौत आपको दिखाई पड़ने वाली ही यही इसका संकेत है। नंबर 9, सपने में बिल्ली को मरते हुए देखना। अगर सपने में आपको बिल्ली मरते हुए दिख रही है तो इसका यह मत आपने आपके पिछले जन्म में बिल्ली को जान से मार दिया है, तो उसी कारण से ही बिल्ली आपके सपने में बार बार आ रही है। अगर आपको इससे बचना है तो बिल्ली की शांति कर ले और कुछ गरीबों को भोजन और कपड़े दान में दे दे। नंबर 10, सपने में बिल्ली को खाना खिलाना। दोस्तों, सपने में बिल्ली को खाना खिलाना यह बहुत ही शुभ पर है। इसका यह मतलब है कि जल्द ही आने वाले समय में आपके हाथों से सामाजिक स्तर पर किसी अन्य दान का अवसर आने वाला है, तो उसमें आपने बड़े ही प्रेम भाव से अन्न दान करना है। मित्रों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और हमारी नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।